ईमान में देख सके, उनकी चमक चमक कयामत की सुबह तक हिदायत का, रहनुमाई का जरिया, वसीला और वास्ता बनी रहे। चढ़ के चलना कोशिश करें, अल्लाह का नाम एक होकर ताकि पूरी कायनात को ये पैगाम पहुंचे कि जो कलमा सैयदा आमीना के दूरे यकीन ने उम्मत को बढ़ाया है, उसका बलबला, उसका जज्बा, उसकी मोहब्बत, उसकी कोशिश से खत्म नहीं हुई, होगी भी नहीं। हजरत सुल्तान उलाजी सभी सुल्तान भाव इन सितारों को जिस मरकज फैज से चमक मिली है, रोशनी मिली है, नूर मिला है, सरूर मिला है, उसका तस्करा इन अल्फाज में करता। और ये कलाम कोई नया कलाम नहीं है। जब मेरे और आपके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हो रही थी, जिसे हिजरत मदीना कहते हैं, मक्के से मदीने जो सफर शुरू हुआ, मदीने वालों की बेताबियों का जिक्र आज भी कयामत के तक होता रहेगा। और वो अजहार मोहब्बत तारीख बन चुका है, तारीख पर उस पर कंट्रोल रहेगा। आशिक क्या कह रहे थे, बचियां क्या कह रही थी, तारा बदलो अरे बदाई वाजब शुक्र अले ना, ये तो फैसले सच रही है, ये वाजब शुक्र अले ना बढ़ता जाएगा। इन्ना अरसलनाका
देखने वाले पे भी गौर कर रहे हैं। अब मैं पता ही क्या चाह रहा हूं, आज आप सब दाई दावत देने वाले बनकर चलो। 17 बार वालों तुम तो खुश नसीब हो, सिंह से जान छोड़ी है। सुभान। और फिर दावत के लिए जो सामान चाहिए वो आपके पास, तो खतीब भी ऐसा है, इनकी खिताबत से, इनकी इमामत से, इनकी दावत से, आप लोग हैं, आप तो फैजाब हो ना, उस्ताद तो चाहिए, गायब तो चाहिए, सलाद तो चाहिए। तो ये पीरी मुरीद इसलिए नहीं है कि मैं फुलां का मुरीद हूं, फुलां मेरा पीर है। अरे पीरी मुरीद इसलिए नहीं है, पीरी मुरीद तो इसलिए है कि सरकार का चाहने वाला सरकार की चाहतों का रंग अपनाता चला जाए। सारे पीर भाई क्योंकि मदीने वाला सरकार नहीं है। पीरी शुरू ही सरकार से होती है और इसका दुरुस्ता है कमाल भी सरकार की साथ। या अय्युहन नबियो माशाल्लाह। मैं पूरी दुनिया इंकार, पूरी
دنیا فتنہ و فساد، پوری دنیا نفاق، سب کو یہ بات کہنا چاہتا ہے، کوئی ہے اور ہے تو دکھاؤ، نہیں ہے تو اسے دیکھو، اس کو دیکھنے سے صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، مولانا علی، حسن حسین، بلال، سہیب، سلمان، جسے دیکھو بڑی شان سے جا رہا ہے۔ میں نے کہا یہ کیسے ہوا سادہ، کہنے لگے جب تک بکے نہ تھے۔ Thank you.
محفل سجانے والے، میلاد منانے والے، عیدوں کے ہاتھ جوڑنے والے نماز کی پابندی کیوں نہیں کرتے؟ ارے نادان سن لو، تمہاری اتنی چھوٹی سی نادانی کی وجہ سے تمہارے پیخانے بدنام ہو رہے ہیں، تمہارا دین لوگوں کے سامنے کمزور پڑتا نظر آ رہا ہے۔ اگر اتنی ساری قربانی دے دو جو تمہارے جسم کو پاک کر دے گا، نماز تمہاری روح کو پاک کر دے گی، اللہ کا نام تمہارے دل کو پاک کر دے گا۔ اب اور کسی کے لیے یہ راستہ نہیں ہے کہ وہ ولی بن جائے، وہ ولی کو مانتا ہی نہیں ہے، وہ ولی بنے گا کیسے؟ ہم تو مانتے ہو، تمہاری پورا حق ہے کہ تم ولی بن جاؤ۔ دیوار سے دیوار ملے، دیوار اور چھت ایک ہو جائے، دروازے فٹ ہو جائے، تعلیم بچ جائے، بول کر دکھاؤ، بجلیاں چمکنے لگ جائے، بڑا شاندار گھر بنا ہے، یار ایک اینٹ کا کمال تم نے دیکھا ہے، مدینے والے کی نظر کا کمال بھی تو دیکھو۔ میرے کریم آقا فرماتے ہیں اللہ، اور کمال یہ ہے اس فرمان نبی پر کسی فرقے کی کوئی علیحدہ رائے نہیں ہے، سب مانتے ہیں۔ قبر میں تین سوال ہوئے، سب مانتے ہیں۔ قیامت کے دن حشر کے میدان میں نبی کے پاس گناہگار آئیں گے، سب مانتے ہیں، اور یہ بھی مانتے ہیں نبی فرمائے گا انا لہا، اور مجھے پتہ چل بات شرم آتی ہے، جب آپ اچھے خاصے دیندار ہونے کے باوجود دین نہ جانتے کے پیچھے آنکھیں جھکانا پڑ جاتی ہیں، آپ کو شرمندہ ہونا تو پڑ جاتا ہے، میں کہتا ہوں اتنا ہی سیکھ لو جس سے تم شرمندہ ہونے سے بچ جاؤ۔ حضرات نے فرمایا، میرے کے لیے آپ نے فرمایا، میں کہوں گا ٹھیک ہے، ٹھیک جگہ آ گئے ہو، صحیح جگہ آ گئے ہو، میں ہوں اور تو ہے ہی کوئی نہیں، بڑی جلدی تھک جاتے ہیں۔ اگلا ایکشن دیکھتے ہیں، مدینے کی تاجدار نے اپنا سر سجدے میں رکھ دوں گا، سر مانگنا اسی سے ہے نا، نبی مانگے یا نبی کے ذریعے میں اور آپ مانگ لوں، بات تو سچ کرنی ہے نا، لیکن جب جب طریقہ کار متعین کر دیا گیا ہے دین عند اللہ الاسلام، فرمایا اسلام کو ارمان میں نے بنایا ہے، تشکیل میں نے کی ہے، اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کی طرف سے ایک اسلام، اسی لیے تو سلامتی کا راستہ ہے، اس کی تشکیل خود اللہ نے فرمائی ہے۔ لیکن کمال دیکھیے، اس نے بنانے والا اللہ، تشکیل دینے والا اللہ، سنوارنے والا اللہ، لیکن نظر نہیں آ رہا ہے اللہ، نظر نہیں آ رہا۔ فرمایا میں نظر آ رہا ہوں، جب میں نظر نہیں آؤں گا تو جو میں بناؤں گا وہ کیسے نظر آئے گا؟ کیا کرے؟ فرمایا میں نے اپنا آپ دکھانے کے لیے، اپنا دین سمجھانے کے لیے ایک نور کو جلوہ گر کیا ہے۔ دنیا میں لائٹ جا رہا ہے، ہماری آوازیں جا رہی ہیں، ہمارے جذبے جھا رہے ہیں، ہماری محبتیں ساتھ جا رہی ہیں، لوگ تڑپ رہے ہیں، مچل رہے ہیں، وہ کہاں ہے؟ کرونا یہ اجتماع کہاں سے آ گیا ہے؟
ये अल्लाह का नाम जितना ज्यादा लोगे उतना ये जरासीम मरते से लेकिन तुम्हें घर जाकर बीमारी ये बढ़ जाती है कि अल्लाह अल्लाह करना तुम्हें भूल जाता है। हजरत सुल्तान बाहू शहीद सुल्तान बाहू ने फरमाया आओ मैं तुम्हें सिखाऊं अल्लाह अल्लाह कैसे की जाती है और जब अल्लाह अल्लाह करने का सलीका आ जाए तो ये कैसे दिल का नक्शा बन जाता है अल्लाह के नाम अलिफ अल्लाह निकालना पड़ेगा सब को तोड़ने पड़ेंगे दीन में ये कोई चीज नहीं है कोई तरह की रजा नहीं है दीन में या मुस्तफा की जब्त है या बद्दुआ का बुखरा दीन में ये इजाफी बातें नहीं है। मजारों में जाओ अगर जाना मना होता तो नबी रहमत के अदवार मुबारका में खिलाफत भी उसमें शामिल है किसी नबी की कब्र सलामत न रहती। अब जब के नबियों की कब्रें इमाम अंबिया की मौजूदगी में सिद्दीक अकबर की मौजूदगी में फारूक आजम की मौजूदगी में उस्मान गनी की मौजूदगी में मौला अली की मौजूदगी में मौला हसन की मौजूदगी में ये कायम रही। 1400 साल बाद कब्रों का इनकार मत करो दरबारों का इनकार मत करो हाँ ये जरूर कहो सजदा अगर करना है तो अल्लाह को बांसुरी चूंकि बज नहीं रही है इसलिए बांस ही काट लो वही ये कोई तरीका नहीं है कि सारा फैजान है हमारे खतीबे अहले सुन्नत का इस मस्जिद में उन्हें जमा कर रखी है और आपकी बड़ी खुशनसीबी है एक कौम बन जाओ हजरत अली फरमाएंगे बात खत्म करना चाह रहा हूं बात तो आपको समझ आ रही है लेकिन मैंने एक तरतीब जो बनाई हुई है थोड़ी सी उसकी वजाहत हो जाए फिर आपको किसी और दरवाजे पर दस्तक न दे आज यहीं से पुरबाश हो गए करना पड़ता है तो हम करते हो कहते हो अस्सलाम
एक सवाल है आपका किया जाता है, तो डर कर
अंदर अंदर कहते ऊंची आवाज में नहीं करते क्योंकि आगे निर्णय है। सवाल है जो लबैक अल्लाह लबैक का तराना है ये उस वक्त के लिए है जब आप हालत एहराम में हैं। لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك يا كرامة هي إحرام کا یہ کرانا ہے عمرے کا یہ کرانا ہے حج کا لیکن یہ جو مبیت یا سنہ والا کرانا ہے یہ 24 گھنٹے والا کرانا ہے اٹھتے کرانا ہے بیٹھتے کرانا ہے سوتے کرانا ہے جیگتے جیتے جاگتے کرانا ہے بہت اچھے ابراہیم صاحب فرمایا ہے गुस्ताखी की माफी चाहता हूं। लबैक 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 या रसूल अल्लाह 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 लबैक लबैक लबैक। मुफीद बात मैं करने जा रहा हूं, आखिरी बात कर रहा हूं। मेरे नबी फरमाते हैं अल्लाह वाला है लहराते सोने दबा गल सुना सही जान बाहर बिखरे हुए हो ये अल्लाह की गहराई के नाम से सुनकर
बादशाह तक पहुंचो। इकामत इसलिए है कि सब जल्दी कर दे। एक इज्जत से खड़े हो गए महमूद और इस वक्त आप सब बंदी के मरहले से गुजर रहे हैं। ये मुल्क हक में नबूवत के खिलाफ के लिए नहीं बना। हम तन मन कर लगा देंगे। हक में नबूवत के डाकुओं से लड़ाई का रास्ता आ गया और हमारी लड़ाई डंडे की लड़ाई नहीं है, गाली की लड़ाई नहीं है, हमारी लड़ाई कत्लो गारत करी की लड़ाई नहीं है। हमारी लड़ाई का एक ही मरकज ये नुक्ता है, हर सीने को नबी के प्यार का मदीना बना दो। तरीका मैं बता दे, अमल तुमने करना है। मेरे पास काउंटिंग है, हर रोज मरकज दरूद दरबारे बाहू मस्जिद हुसैन में 36 करोड़ दरूद जमा होता है। आज से भी अगर तुम इरादा कर लो घर तुम्हारा हो तो मैं खाना मेरे महबूब मुस्तफा का हो। चटाइयां तो घर में और भी पड़ी हैं, एक चटाई पास साफ कुछ भी रख दो, रखो दस्तर खाने दो इस्लाम उसका नाम रखो दस्तर खाने दो इस्लाम। बाप भी बेटियां भी, माँ भी बेटे भी, भाई भी बहने भी, बहू बेटियां भी, जिनकी गोदों में दूध पीते बच्चे। दरूद पढ़ना शुरू करें इस अकीदे के साथ कि हम यहां से पढ़े अल्लाह मदीने से नहीं है,
इसलिए नबी के दरूद को ही बाल समझो, नबी के दरूद को ही इल्म समझो, नबी के दरूद को ही इश्क समझो। सिर्फ आधा घंटा, बीस में आधा घंटा आपने पढ़ा, 1,000, 2,000, 4,000, 5,000 अगर मोटरसाइकिल पे बैठने के बाद मोबाइल बंद करके जेब में डाल दो, बहुत सारे पत्र खत्म हो जाएंगे, बहुत सारी खुदकुशियां खत्म हो जाएंगी। रैली सिलेंडर फेंक से ही तुम्हारी गैरत बेदार हो जाए, तुम्हारे लबों पे दरूद और सलाम। झूठी कसमें खाकर सौदे बेचने वाले, तुम समझते हो मुनाफा ज्यादा कमा लिया है? अरे झूठी कसमें खाने की बजाय सब ज्यादा आगे कराने में मरता लग जाए, मुनाफा थोड़ा भी और बरकत ज्यादा हो जाए। अब आपने 1,000 पढ़ा, 2,000 पढ़ा, 5,000 पढ़ा, नंबर ले ले मोबाइल, मुसलमान हो जाएंगे। तुम्हारा मोबाइल मुसलमान हुआ तो तुम्हारे ईमान का मयार सातवें आसमान तक पहुंच जाएगा। जितना दुरूद पढ़ो उस नंबर पर भेज दो, मैसेज कर दो। 36 करोड़ में जब शामिल हो गए, 2,000 नहीं रहेगा, 36 करोड़। इसी पर इत्तेफाक करते हैं और सदराबाद के गरीब मुसलमान आओ आयत करते हैं। हम दीन का झंडा उठाने की और दीन पर कुर्बान करने की हर हद तोड़ने के लिए तैयार हो चुके हैं। हम हर मस्जिद को मस्जिद हुसैन बना रहे हैं। जो लोग दरबार से ऊपर आए उन्होंने मस्जिद हुसैन देखी है। मस्जिद हुसैन देखने के बाद आपको ये बात समझ आ सकती है। और आपके सिकंदराबाद में भी एक इदारा बन रहा है, दुआ करें। आज मैं दुआ करता हूँ बन जाए, आप सब ऐप करें, कल से काम शुरू हो रहा है। आज जाने से पहले मैं संगे बुनियाद रख के जाऊंगा, आप जुमे के बाद आए, संगे बुनियाद रखते हैं, इदारा बने, इश्क रसूल का सेवा सजे। मैं दुआ करूं आप सबके लिए, अल्लाह मुझे और आपको सच्चा आशिक रसूल बनाए। एक दुआया जुमला आपसे करवाना चाहता हूं, मौका बन गया है, माहौल बन गया है, अपने दिल पे हाथ रखे जरा। ये जो पुराने मरीज हैं उनके लिए तजदीद अहद हो जाएंगे, जो नए नौजवान हैं उनके लिए ताल्लुक मोहब्बत हो जाएगा, और सबके लिए अल्लाह की बारगाह से रुजू करने का जरिया बन जाएगा। बड़ी मोहब्बत से कह लीजिए, या अल्लाह हम सच्चे दिल से तौबा करते हैं, नमाज की पाबंदी करेंगे, दीन का झंडा उठाएंगे, कुरान का मिशन जारी करेंगे, दरूद की तहरीर का झंडा उठाएंगे, इंशाअल्लाह सारे जिस्म पर हाथ देंगे। और इसके साथ ये भी चेक कर लें, जब आप बैठे थे तो आपके जिस्म में कहीं ना कहीं दर्द था, चेक करें। अल्लाह का नाम इतनी दफा लिया है आपने तो इसका असर तो होना चाहिए ना। एक गाली निकालो तो असर हो जाता है, मुंह लाल सर्द हो जाता है। यहाँ इतनी दफा आपने अल्लाह का जिक्र किया, सर से लेकर पांव के नाखून तक चेक करो, जहाँ दर्द था अब नहीं रहा, जहाँ दर्द था अब नहीं रहा। चेक करने के बाद जिनका दर्द खत्म हो चुका है इतना ऊंचा हाथ खड़ा कर दें, पीछे पड़कर देखें, आप नीचे कर लेंगे। और ये तो मेरे बाहू की एक झलक है। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी में मकबूल फरमाए। अब मैं एक बात चाहता हूँ, मैं जहां भी जाता हूँ हर मस्जिद को मस्जिद हुसैन के तनाजों में